सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल आइकन हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा चैनल नॉलेज 360। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ग्लू गन के अंदर क्या है। तो मैंने इसकी 2 वीडियो पहले बना दी है, अनबॉक्सिंग और रिव्यू की। तो फ्रेंड्स बिगर वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स ये है मेरी ओल्ड ग्लू गन, कुछ इस तरीके की है। 20 वाट की। मैं आपको पहले भी रिव्यू कर रही है इसका, आपको वीडियो बता दूंगा मैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका। सबसे पहले मैं आपको वक्त गवाया नहीं करता हूँ और वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके नट बोल्ट खोल देंगे इस तरीके से। दोस्तों आप सरप्राइज होंगे कि आपको पता भी नहीं होगा कि ग्लू गन के अंदर ये होगा। तो चलिए आगे वीडियो देखते हैं। तो दोस्तों हमने हमारे ग्लू गन के नट खोल लिए हैं और आप देख सकते हैं इस साइड हमारा हीटिंग एलिमेंट है जो हमारी ग्लू गन को गर्म करता है। और ये जो ट्रिगर है आपको सामने पूरा मैकेनिज्म है। इस साइड आपको उधर ब्लैक कलर का स्विच दिख जाएगा। तो दोस्तों बस यही है इस ग्लू गन के अंदर। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, उसको कोई पैसे नहीं लगते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों लाइक भी कर देना मेरे वीडियो को। जो दोस्तों हम वीडियो है बहुत मेहनत से बनाते हैं, तो यार प्लीज़ लाइक कर दिया करो, उससे थोड़ा मोटिवेट होता है हमको। तो बस दोस्तों यही कहना था मुझे इस वीडियो में। और आप देख सकते हैं ये ग्लू गन मैं वापस लगा रही हूँ कुछ इस तरीके से। दोस्तों कुछ नहीं है इस ग्लू गन में, सिर्फ एक हीटिंग एलिमेंट होता है, पीछे से ग्लू स्टिक आती है जो पूरा हीट होता है, और आगे इधर साइड आप ऑरेंज कलर का एक ट्रिगर आप देख सकते हैं और स्विच है, और कुछ नहीं है दोस्तों इस ग्लू गन में।